कलरव कक्षा 1 पाठ 4 हुआ सवेरा। हुआ सवेरा चिड़िया बोली, बच्चों ने तब आँखें खोली। अच्छे बच्चे मंजन करते, मंजन करके कुल्ला करते, कुल्ला करके मुँह को धोते, मुँह धो करके रोज नहाते, रोज नहा कर खाना खाते, खाना खाकर पढ़ने जाते। हुआ सवेरा चिड़िया बोली, बच्चों ने तब आँखें खोली।